हेलो दोस्तों, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं पटेल टॉक्स। आज हम बात करने वाले हैं कि आपको अपना ट्रक ट्रांसपोर्ट में लगाना चाहिए या किसी कंपनी में। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अर्ज किया है कि दोनों का अपने अपने फायदे हैं, दोनों का अपने अपने नुकसान। एक थोड़ा मुश्किल है तो एक थोड़ा आसान। वाह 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 वाह। तो इससे पहले कि ये जानेंगे किसमें फायदा है और किसमें है नुकसान, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर हम बात करें प्रॉफिट की, तो ट्रांसपोर्ट में आपको ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है, लेकिन आपको ट्रांसपोर्ट में गाड़ी तभी देना चाहिए जब आप खुद ट्रांसपोर्ट बिजनेस में इन्वॉल्व हो, इस बिजनेस को आप जानते हो। अगर आप ट्रांसपोर्ट बिजनेस में ही हैं और इसके अलावा कोई और आपका बिजनेस या जॉब नहीं है, या अगर कोई बिजनेस या जॉब है भी तो आप उसमें ज्यादा टाइम नहीं देते हैं और इसमें आप इन्वॉल्व होने के लिए हमेशा तैयार होते हैं, या फिर अगर आप बिजनेस या जॉब करते भी हैं लेकिन फिर भी आप इस बिजनेस के लिए टाइम निकाल सकते हैं, तो ही आप अपना ट्रक ट्रांसपोर्ट में लगाएं। क्योंकि आप अपना ट्रक ड्राइवर या ट्रांसपोर्टर के भरोसे नहीं छोड़ सकते हैं। अगर आपका ट्रक लोड हो रहा है तो आपको पता होना चाहिए कि आपके ट्रक पर कौन सा माल लोड हो रहा है, कहां के लिए लोड हो रहा है, कितने भाड़े मिलने वाले हैं और किस ट्रांसपोर्ट से लोड हो रहा है। तो ये सारी बातें आपको डेली बेसिस पर जानना होगा, रोज आपको जानना होगा, अपडेट रहना होगा। आपको अपने ट्रक के बारे में हमेशा अपडेट रहना पड़ेगा, आपको अपने ट्रक के लिए हमेशा अवेलेबल रहना पड़ेगा। तो अगर आप दूसरा जॉब या बिजनेस करते हैं तो थोड़ा आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आपके ट्रक को रेगुलर भाड़ा मिल रहा है, रेगुलर लोड हो रहा है, तब आपको इसमें बहुत ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है। लेकिन जब आप अपना ट्रक किसी कंपनी में लगाते हैं तो फिर इन सारी दिक्कतों का आपका सामना नहीं करना पड़ेगा, आपको उस ट्रक के बारे में अपडेट नहीं रहना पड़ेगा, उसमें इन्वॉल्व नहीं होना पड़ेगा, तो आप कोई दूसरा बिजनेस या जॉब कर सकते हैं। तो ये उनके लिए है जो कि इसके अलावा कोई दूसरा बिजनेस या जॉब करना चाहते हैं और साथ में अपना ट्रक भी चलाना चाहते हैं, तो वो अपना ट्रक कंपनी में लगा सकते हैं। क्योंकि जो जब कंपनी का एग्रीमेंट होता है तो उसमें सारे टर्म्स एंड कंडीशन पहले से डिक्लेयर होते हैं, तो इसमें लफड़ा का चांस बहुत कम होता है। लेकिन अगर आप नया ट्रक खरीदते हैं तो कोशिश करें कि कम से कम 2 से 3 साल उसे किसी ट्रांसपोर्ट में ही चलाएं और जितना ज्यादा हो सके उतना मुनाफा कमा लें। उसके बाद आप अपना ट्रक कंपनी में लगा सकते हैं। और कंपनी में लगाते हुए भी आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि आपको कंस्ट्रक्शन मटेरियल बनाने वाला कंपनी से आपको बचना है, जैसे कि छड़, गिट्टी, बालू, सीमेंट। तो इन सारी चीजों में आप अपना ट्रक नहीं लगाएं, क्योंकि इसमें बहुत ही ज्यादा रफ यूज होता है और ट्रक का वियर एंड टियर बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। तो कोशिश करें कि आप अपना ट्रक एफएमसीजी कंपनी में लगाएं, जैसे कि आईटीसी, नेस्ले, पार्ले, ब्रिटानिया, पीएनजी। तो अगर आप अपना ट्रक एफएमसीजी या फिर मेडिकल कंपनी में लगाते हैं तो आपका ट्रक का रफ यूज नहीं होगा और उसका वियर एंड टियर कम आएगा। तो बस आज के लिए इतना ही। कुछ जानना हो, कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक